अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप देख सकते हैं हम अबू बकर कैटल फार्म फ्राम कोहटा दोबारा हम अपनी न्यू वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज हमारे पास कोई नए गाहक आए हुए हैं, माशाल्लाह उनके साथ अच्छा तावन किया है, उनसे आप सुन सकते हैं। फर्स्ट आप बताएं आपको कैसे रेट में यहाँ जानवर मिले हैं। आप भी तशरीफ लाएँ और ये बहुत अच्छे रेट में मुझे जानवर मिले हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जानवर और हमारे डेरे पर आकर आपको कैसा लगा है। बहुत अच्छा लगा मुझे और माशाल्लाह। ये माशाल्लाह दोनों ये भी उन्हीं के साथ आए हैं। आपको कैसा लगा हमारे डेरे पर आकर, कोई